हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप लोगों को मैंने कहा था कि बहुत जल्द ट्रिपल एस पे आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए गाइडेंस मिलेंगी प्रॉपर। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने जूनियर असिस्टेंट के लिए अप्लाई किया है और जिन लोगों के पास जिन्होंने अभी हाल ही में टाइपिंग स्टार्ट करी थी 2 से 3 महीने पहले मेरे कहने पे, तो यहाँ पे अब शोएब सर आपको गाइड करेंगे। जो भी मिस्टेक्स अगर आपकी अभी हो रही हैं, किस तरीके से आप लोग अपनी स्पीड को और इम्प्रूव कर सकते हैं। कुछ लोग बहुत एक्सपर्ट हैं ऑलरेडी, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी भी दिन रात एक कर रहे हैं। तो आप लोगों के लिए हम लोगों का एक स्पेशल सीरीज लेके आए हैं। अब आपको बता दूं, ये एग्ज़ाम आपका 2 फेज में होगा। पहले आप लोगों का स्किल टेस्ट होगा, यानी कि टाइपिंग टेस्ट होगा जेकेएसएसबी के अकॉर्डिंग। दूसरे में आपका होगा रिटन एग्जाम। स्किल टेस्ट के लिए हम लोगों ने आप लोगों के लिए जो है यहाँ पे अब शोएब सर आपको पूरा गाइड करेंगे। प्रॉपर एक कोर्स आप लोगों के लिए यहाँ पे होगा जिसमें आप लोग अपने क्वेरीज भी पूछ सकते हैं। वहीं रिटन एग्जाम में आप लोगों को लाइटली नहीं लेना है। जो लोग टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करेंगे वो लोग रिटन एग्जाम में जाएंगे। और आप लोगों को बता दूं, इसके लिए ऑलरेडी जो कोर्स है हम लोगों का 70 to 80% कवर हो चुका है। आप लोग इसके टेस्ट लगाना साथ साथ शुरू कर दीजिए, जो आपको ऑलिव बोर्ड की ऐप पे दिखेंगे। तो ये जूनियर असिस्टेंट के स्टूडेंट्स के लिए है। आप लोगों को दोनों चीज़ें साथ साथ लेके चलनी है अगर आप लोग चाहते हैं आप लोग एग्जाम क्वालिफाई करें। ऐसा नहीं है कि आप लोग सिर्फ टाइपिंग पे रहेंगे या सिर्फ आप पढ़ते रहेंगे, दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है। और सबसे ज़्यादा अभी अगर हम देखें तो वैकेंसी जूनियर असिस्टेंट की ही है। तो अब जो आप आवाज़ सुनेंगे वो शोएब सर की होगी, वो आपको प्रॉपर गाइड करेंगे किस तरीके से ये क्लासेस आपकी कंटिन्यू होगी। आज सिर्फ इंट्रोडक्शन वीडियो है, तो अब आप जो आवाज़ सुनेंगे वो होगी शोएब सर की। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाय बाय, ओवर टू यू। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। होप यू ऑल आर गुड। वेलकम यू टू ट्रिपल एस। दिस इज शोएब। तो गाइज आज हमारा ये इंट्रोडक्शन वीडियो रहेगा। ओके, इंट्रोडक्शन वीडियो किसके लिए मैं आपको बता दूं, जो भी जूनियर असिस्टेंट वैकेंसीज के लिए आपका जो स्किल टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा, ओके, उसी स्किल टेस्ट के लिए हम ट्रिपल एस पे क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसी क्लासेस का आज ये इंट्रोडक्शन वीडियो है। ओके गाइज, तो मैं आपको बता दूं, जो भी जेकेएसएसबी की तरफ से वेरियस नोटिफिकेशंस आए थे, चाहे वो हमारा 4, 5, 6, 7 हो 2020 का, या 1, 2 एंड 3 हो 2021 का, सारे नोटिफिकेशंस में जूनियर असिस्टेंट की बहुत वैकेंसीज हैं। ओके, तो इन्हीं वैकेंसीज के लिए जो जेकेएसएसबी ने क्राइटेरिया रखा है सिलेक्शन के लिए, वो जेकेएसएसबी ने रखा हुआ है। आपके 2 स्टेज होंगे, स्टेज फर्स्ट एंड स्टेज सेकंड। ओके, आपका जो स्टेज फर्स्ट होगा उसमें आपका स्किल टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा, और जो आपका स्टेज सेकंड होगा उसमें आपका रिटन एग्जाम होगा। अब गाइस, जो स्किल टेस्ट है ये आपको पता होना चाहिए, ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है। आप इसको क्वालिफाई करोगे तभी जाके आप रिटन एग्जाम के लिए बैठोगे। ओके, अब गाइस मैं आपको ये बता दूं कि हम ट्रिपल एस पे सारे कोर्स को किस तरह से चलाएंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा जो कोर्स है ये इसमें हार्डली बनेंगी 4 से 5 वीडियोस के अंदर अंदर आपका जो स्किल टेस्ट के लिए पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। ओके, मैं ज़्यादा ही दिन लूँगा, 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आपका कोर्स कंप्लीट करवा दूंगा। और उसके बाद जो साथ ही साथ आपकी क्वेरीज होंगी उस पर भी हम बात किया करेंगे। ओके, तो अगर नीड हुई, अगर आपको कमेंट में सेटिस्फैक्शन नहीं हुई, तो हम उस पर वीडियो भी ले आएंगे। ठीक है। और गाइस, जैसा मैंने आपको बताया कि 4 से 5 वीडियो लगेंगी। ओके, और ये कोई ऐसे ही आपको रैंडम वीडियोस नहीं आएंगी, एक सीक्वेंस चलेगा। ठीक है, वो सीक्वेंस क्या होगा, आपको मेरे साथ चीज़ें करनी पड़ेंगी। गाइस, जब मेरा लेक्चर फर्स्ट आएगा, ओके, उस लेक्चर फर्स्ट के बाद मैं आपको 2 से 3 दिन का गैप रखूँगा। उस गैप का रखने का एक रीज़न होगा, ऐसे ही वो मैं गैप नहीं दे रहा हूँ। रीज़न ये होगा गाइस, मैं आपको एक टास्क दूंगा, उस टास्क को आपने 2 से 3 दिन के लिए प्रॉपर करना है। ठीक है, जब आपको जैसे आप मान लें, हम अगर स्टार्ट करने जा रहे हैं, हम अगर होम रो स्टार्ट करेंगे, अगर मैं आपको टास्क दे रहा हूँ तो होम रो के लिए टास्क दूंगा, 2 से 3 दिन के लिए आपको टास्क मिलेगा, उसको आपने अच्छे से प्रैक्टिस करना है, ताकि जब मैं लेक्चर सेकंड लेके आऊँ आपको होम रो पे अच्छी कमांड होगी हो। ओके, इस तरह से लेक्चर थर्ड आएगा, फिर से 2-3 दिन का गैप होगा। ओके, फिर लेक्चर फोर्थ आएगा। इस तरह से हम अपने कोर्स को कंप्लीट करेंगे। तो गाइस, आपको लास्ट पे पता चलेगा कि आप पूरा कीबोर्ड कंप्लीट कर चुके हो, और आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम आई आप वो मुझे पूछ सकते हैं। टाइमली आपको हर चीज़ का आंसर मिलेगा। ओके, तो गाइस, ये सब आपसे बातें करनी थी। इस तरह से हम अपनी चीज़ें कंटिन्यू करेंगे।
ये आपको बताना था मैंने, इसलिए आज की इंट्रोडक्शन वीडियो लेके आया हूँ। तो मैं अब जल्दी ही अपनी अपनी फर्स्ट लेक्चर आपको प्रोवाइड करूँगा। ओके, तो आप इस वीडियो को लाइक करके बताएं, और आपको कुछ भी कहना है आप प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं मेरे को। तो थैंक यू गाइस, बाय, मिलते हैं हम अपने लेक्चर फर्स्ट में, तब तक के लिए बाय।